So hi guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So today's topic is nature of management and levels of management. So without any further ado, let's get into the video. So let's start with our first topic, that is nature of management. Is management an art, science or a profession? So first of all, let's talk about is management an art or not. First point है हमारा existence of theoretical knowledge. Art presupposes that there should be existence of great amount of literature, theories and principles. It means कि एक art के लिए बहुत सारा लिटरेचर अवेलेबल होना चाहिए, बहुत सारी थ्योरीज, बहुत सारी स्टडी मटेरियल अवेलेबल होना चाहिए. सेम इज द केस विद द मैनेजमेंट एज वेल. हमारे पास बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, बहुत सारे हमारे पास थ्योरीज हैं जो अवेलेबल हैं हमारे मैनेजमेंट स्टडीज में. सो फर्स्ट पॉइंट के अकॉर्डिंग हम लोग कह सकते हैं कि मैनेजमेंट इज एन आर्ट बिकॉज देयर इज एन एग्जिस्टेंस ऑफ थ्योरेटिकल नॉलेज. सेकेंड इज अ पॉइंट इज पर्सनलाइज्ड कॉन्सेप्ट. आर्ट इज अ वेरी पर्सनलाइज्ड कॉन्सेप्ट है. ये वेरी करता है पर्सन टू पर्सन कि हर एक पर्सन का अपना अपना अलग अलग वे होता है कि वो कैसे उस चीज को, कैसे उस प्रिंसिपल को, थ्योरी को अप्लाई कर रहा है. सेम इज द केस विद द मैनेजमेंट एज वेल. कोई भी दो मैनेजर सेम लेवल ऑफ नॉलेज अप्लाई नहीं कर सकते एक पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालने के लिए. हर किसी का नजरिया अलग अलग होता है, विजन अलग अलग होता है एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को देखने का. तो ये सेकंड पॉइंट के अकॉर्डिंग भी हम लोग कह सकते हैं कि मैनेजमेंट इज एन आर्ट बिकॉज इट इज अ वेरी पर्सनलाइज्ड कॉन्सेप्ट as it varies from person to person, that is manager to manager. Third point is based on practice and creativity. Obviously हमें बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी एक टू बी अ गुड आर्टिस्ट. बहुत सारी अपनी क्रिएटिविटी स्किल्स को एनहांस करना पड़ेगा टू बी अ गुड आर्टिस्ट. सेम इज द केस विद द मैनेजमेंट एज वेल. हमें बहुत सारी थ्योरीज, ईयर्स ऑफ स्टडी लगाना पड़ता है टू बी अ गुड मैनेजर कि हम एक प्रॉब्लम को कैसे देखते हैं, उसको कैसे एनालाइज करते हैं, कैसे कोऑर्डिनेट करते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन में एंड कैसे सारे फंक्शंस को अच्छे से परफॉर्म करते हैं. सो इट रिक्वायर्स हार्ड वर्क, डिलीजेंसी एंड प्रैक्टिस बाय अ मैनेजर. So by this we can say that yes, management is an art because art के तीनों features हमें management में भी देखने को मिलते हैं. Now let's see, is management a science or not? So management as a science में हमारा पहला point है systematized body of knowledge. आप सबको पता है science is a systematic body of knowledge and all the things in science are based on cause and effect relationship पे based होती हैं. Same is the case with the management कि हमारे बहुत सारे experiments, बहुत सारी theories भी cause and effect relationship में based हैं. तो इसलिए according to first point हम लोग कह सकते हैं कि according to first point we can say that management is a science. So second point है हमारा principles based on experimentation. साइंस में आपको पता है कोई भी चीज हम लोग ऐसे ही नहीं कह सकते हैं, उसके लिए हमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट करने पड़ते हैं टू प्रूव दैट थिंग. सेम इज द केस विद द मैनेजमेंट. हमारे जो अर्लियर एक्सपेरिमेंट्स थे वो भी इसी बेसिस पे हुए थे कि कौन सा प्रिंसिपल कौन सी टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में सूटेबल है, कौन सी चीज कौन से पर्टिकुलर सुपीरियर लेवल पे लगनी है या सबऑर्डिनेट लेवल पे लगनी है. तो इस केस में हम ये कह सकते हैं कि मैनेजमेंट इज अ साइंस बिकॉज इट इज ऑल्सो बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन. सो थर्ड पॉइंट है यूनिवर्सल वैलिडिटी. साइंस इज अ वेरी यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट. अगर हम वाटर को H2O बोलते हैं इंडिया में तो वाटर इज टर्म्ड एज H2O इन USA, UK एंड इंग्लैंड एज वेल. ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे वाटर को H2O बोल रहे हैं तो बाहर फॉरेन कंट्री में जाके वाटर का फॉर्मूला चेंज हो जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है. मैनेजमेंट के केस में हम ये नहीं कह सकते हैं कि इट इज अ यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट क्योंकि हमारे पास प्रिंसिपल्स हैं, थ्योरीज हैं, एक्सपेरिमेंट्स पे बेस्ड हैं, लेकिन कौन सी थ्योरी को किस मॉडिफाइड फॉर्म में हमें कब, कैसे और कहाँ लगाना है ये कुछ भी डिफाइंड नहीं है. तो इस केस में हमें ये कहना है कि मैनेजमेंट इज नॉट अ साइंस अकॉर्डिंग टू द थर्ड पॉइंट. सो ओवरऑल सारे प्रिंसिपल्स तो अप्लाई नहीं होते हैं मैनेजमेंट पे साइंस के. तो मैनेजमेंट इज नॉट अ एग्जैक्ट साइंस बट इट इज एन इनएग्जैक्ट साइंस. सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द थर्ड portion which says is management a profession or not. So for management to be a profession
it needs to fulfill all these 5 criterial points. So first one is well defined body of knowledge. To be a professional, आपको एक particular body, well defined body of knowledge से आपको knowledge लेनी है with proper instructions. Same as the case with management, जैसे to be a good manager लोग MBA वगैरह करते हैं, proper knowledge gain करते हैं उस particular subject की जिसमें उनको MBA करनी होती है, like MBA in HR, finance, marketing. So it is a well defined body of knowledge. Second one is restricted entry. टू बी अ प्रोफेशनल बहुत सारी इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो आपकी एंट्री को रिस्ट्रिक्ट करते हैं और जो आपकी एंट्री को गाइड करते हैं. जैसे कि आपको अगर डॉक्टर बनना है तो आपको इंडियन डॉक्टर काउंसिल से यू नीड टू बी सर्टिफाइड एज अ डॉक्टर फ्रॉम दैट पर्टिकुलर काउंसिल. टू बी अ लॉयर आपको बार काउंसिल ऑफ इंडिया से सर्टिफाइड होना पड़ता है. अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट्स नहीं है तो आप डॉक्टर नहीं बन सकते हो, आप लॉयर नहीं बन सकते हो, राइट. बट ऐसा कुछ भी रिस्ट्रिक्शन हमारे मैनेजमेंट के केस में नहीं है. हमें कोई भी सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ती टू बी अ मैनेजर. सो अकॉर्डिंग टू सेकंड पॉइंट, मैनेजमेंट इज नॉट अ प्रोफेशन, राइट. सो मूविंग ऑन टू द थर्ड पॉइंट, प्रोफेशनल एसोसिएशन. प्रोफेशनल एसोसिएशन का होना बहुत जरूरी होता है जो आपके कोड ऑफ कंडक्ट को बनाते हैं कि अगर आप डॉक्टर हैं तो आप में ये पर्टिकुलर वैल्यूज होनी चाहिए, इंटीग्रिटी, मोरालिटी, ह्यूमैनिटी, ये सब चीजें एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट बताते हैं. सो टू बी अ मैनेजर ऐसा कुछ भी प्रोफेशनल एसोसिएशन नहीं है जो हमारे बिहेवियर को गाइड करे, जो हमें पर्टिकुलर रूल बुक दे अकॉर्डिंग टू आवर कोड ऑफ कंडक्ट. सो अकॉर्डिंग टू थर्ड पॉइंट एज वेल, वी कैन नॉट से दैट मैनेजमेंट इज अ प्रोफेशन. मूविंग ऑन टू द फोर्थ पॉइंट, एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट. अगर हमें एक डॉक्टर बनना है तो हमें पर्टिकुलर बताया जाता है कि आपको पेशेंट को ट्रीट करना इज योर प्रायोरिटी रादर देन आपकी फीस चार्ज करना. तो एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट है विद ह्यूमैनिटी मेजर्स के साथ. सो सेम इज द केस विद द मैनेजमेंट की कोई भी तरीके का फ्रॉड नहीं करें अपने शेयर होल्डर्स या अपने आउटसाइडर्स जो कंपनी में इन्वॉल्व होते हैं. सो अकॉर्डिंग टू दिस पॉइंट वी कैन ऑल्सो से दैट मैनेजमेंट इज अ प्रोफेशन. फिफ्थ पॉइंट है सर्विस मोटिव. ऑब्वियसली आपको सर्विस मोटिव को प्रायोरिटी देनी है एंड दीज डेज CSR is getting more momentum, like corporate social responsibility बहुत ज्यादा फेमस हो रही है. जो कंपनीज हैं वो सोसाइटी के टुवर्ड्स बहुत कुछ डोनेट कर रही हैं, बहुत कुछ अपनी ऑब्लिगेशंस को पे ऑफ कर रहे हैं, like providing good quality products at reasonable prices, making parks, dispensaries, free libraries for underdeveloped persons. So this is all about that management is not exact profession, but the researches are been going on to become management a full-fledged profession. So by this we ended up the topic nature of management. So let's move on to the topic that what are the various levels of management in an organization. So there are 3 levels of management in an organization. First is top level, middle level and lower level management. Starting up with the top level management. टॉप लेवल मैनेजमेंट में हमारे CEO बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इंक्लूड करते हैं. जो कंपनी के मेन पर्संस होते हैं वो टॉप लेवल मैनेजमेंट में आते हैं एंड ये पर्संस कंपनी के विजन, मिशन, ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करते हैं कि उन्हें क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स रहेंगे कंपनी के, उनको कैसे हम अचीव करेंगे, क्या क्या स्ट्रैटेजीज हैं. इनका जो काम होता है टॉप लेवल मैनेजर्स का बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है बिकॉज इनको टाइम टाइम पे बिजनेस एनवायरनमेंट को एनालाइज करना होता है एंड यू नो बिजनेस एनवायरनमेंट इज अ वेरी डायनामिक कॉन्सेप्ट. बहुत सारे चेंजेस होते हैं, बहुत सारे स्वॉट एनालिसिस दे नीड टू परफॉर्म, दे नीड टू मेक पॉलिसीज फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. सो दिस इज ऑल द फंक्शंस दैट आर परफॉर्म्ड बाय द टॉप लेवल मैनेजमेंट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. सेकेंड इज मिडिल लेवल मैनेजमेंट. मिडिल लेवल होती है जो टॉप और लोअर के बीच में एक लिंक एस्टेब्लिश करती हैं. मिडिल लेवल मैनेजमेंट में हमारे जो आते हैं डिपार्टमेंटल हेड्स आते हैं, ये देखते हैं कि प्रॉपर पॉलिसीज जो है वो इम्प्लीमेंट हो रही हैं या नहीं हो रही हैं. पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में इन्वेंट्री या स्टॉक लेवल अवेलेबल है जो उन्हें चाहिए, ह्यूमन रिसोर्सेज अवेलेबल हैं डिपार्टमेंट्स में या नहीं है. ये जो भी पॉलिसीज टॉप लेवल मैनेजमेंट बनाता है उसको लोअर लेवल मैनेजमेंट तक ट्रांसलेट करते हैं ताकि काम अच्छे से हो सके. देन थर्ड कम्स लोअर लेवल मैनेजमेंट. लोअर लेवल मैनेजमेंट देखती है कि वर्कर्स, फोरमैन जो हमारे लोअर लेवल पे होते हैं वो अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम्स तो नहीं आ रही हैं, सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को इंश्योर करते हैं. अगर वर्कर्स किसी तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं
तो वो अपने लोअर लेवल मैनेजर के हेड को बताते हैं ताकि वो ग्रेवियंसेस को सॉर्ट आउट कर सके या फिर मिडिल लेवल मैनेजमेंट तक ट्रांसलेट कर सके, so that work can be conducted smoothly and in an efficient and effective manner. So this is all about the levels of management, that is top, middle and lower. So this brings us to the end of this video. Hope you like this video. Don't forget to give this a big fat thumbs up. Do like, share, comment and subscribe to my channel. And also don't forget to press the bell icon given below. We'll meet you in the next video. Till then, stay safe, stay home, take care and bye bye.